अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज हमने बनाए हैं ये हरी मिर्चें मसाले में डाल के और शामी कबाब बनाए हैं गोश्त के। और गोश्त तो अभी सबके पास बड़ा ही होगा, तो चलें सब बनाएं शामी कबाब और खाएं और खिलाएं। तो आज की हमारी जो है रेसिपी है ये शामी कबाब गोश्त वाली है, जिसमें हमने बनाए हैं गोश्त के शामी कबाब जो चने की दाल के साथ बनते हैं। और हरी मिर्चों में हम मसाला डाला है मैंने, जिसमें ज़ीरा, नमक, लाल मिर्च और हल्दी का पाउडर, ये सारी चीज़ें डाली हैं। आप इसमें अनारदाने भी ग्राइंड करके डाल सकते हैं। तो फिर देखें ये बनने में, खाने में बहुत ही लजीज होती हैं। ये बना ली हैं, साथ में हमने बना ली हैं हल्के तेल वाली रोटियां, और फिर दही भी आप साथ में ले सकते हैं। तो ये है हमारा आज का खाना। देखें, बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।